हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको लेके आया हूँ भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित सिवनी जिले में। यह दोस्तों जबलपुर संभाग के अंतर्गत आता है और दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग 7 जो है वो यहाँ से होकर गुजरता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो अंत में मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दे वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, आपको बता दें कि सिवनी जिले का जो गठन है वो 1 नवंबर 1956 को हुआ था। यह जिला जबलपुर और नागपुर के बीच में स्थित है। जबलपुर से जब नागपुर रूट पर जाते हैं तो ये बीच में सिवनी पड़ता है। और दोस्तों, सिवनी जिले का गठन 1 नवंबर 1956 को जनजातीय बाहुल क्षेत्र के रूप में किया गया। आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम पहुँचे हैं रजवाड़ा बोट क्लब दलसागर, जो कि सिवनी मध्य प्रदेश में स्थित है। और यहाँ का जो सुंदर नज़ारा है वो यहाँ का देखते ही बनता है। और यहाँ जो तालाब है वो हमने देखा, बड़ा यहाँ सुंदर लगता है। इधर पे इवनिंग टाइम में इधर पे आने का अपना ही एक अलग मजा। और वीडियो बनाने में हमारा सहयोग कर रहे हैं जय ठाकुर जी और कपिल गौतम जी। चलिए देखते हैं ये रूट हमें आ रहा। यहाँ पे रजवाड़ा बोट क्लब दलसागर में बहुत मस्ती करी और बोटिंग करी बच्चों के साथ में। दोस्तों, हमने बहुत मजे लिए यहाँ पे रजवाड़ा बोट क्लब में। और बहुत यहाँ पे नेचुरल जो ब्यूटी है उसका बहुत आनंद लिया। और यहाँ पे हमने बच्चों के साथ में बोटिंग करी यहाँ सिवनी जिले की। और सिवनी जिले के जो यहाँ के प्रॉपर लोग थे, हाँ, उनके साथ में बातचीत करी और उनके साथ में बोटिंग करी। बहुत अच्छा लगा। उनके साथ में चाट चौपाटी गए और उनके साथ डिनर किया, बहुत मजा आया। ये दोस्तों बोट क्लब का आनंद ले रहे हैं यहाँ पे। और ये हमारे साथ में बच्चे यहाँ पे साथ में हैं और उनके साथ में मैं बोटिंग कर रहा हूँ। तो बड़ा अच्छा लग रहा है सिवनी के बच्चों के साथ में। और यहाँ पे पूरी फैमिली आई हुई थी यहाँ पे बोटिंग के लिए। मैं उनके ही साथ में शामिल हो गया, क्योंकि अकेले में उतना मज़ा नहीं आता। तो सबके साथ में बहुत आनंद आया। मार मत देना उसमें। हाँ, देखो मारा। अच्छा, उस साइड डालो। नहीं है देखा, मेरे को देखा, खाओ खाओ, मेरे को देखा। अरे फिर
इस साइड में एक देखो ये है, देखो मुंह दिख रहा है इसका। देखो देखो अरे वो पकड़ी पकड़ी बच गई रे। पकड़ ले। कौन है ये? वो इधर ही तो डालने का। किनारे पे बैठा, किनारे पे बैठा ना। हाँ देख गया देख गया। हमारे यहाँ नहीं है। और वो ही देखो, वो अभी देखा मैंने। पन्नी है पन्नी। अरे बाप, अरे बाप, अरे पानी कौन उसका रहा है? नहीं खाता हम लोग, नहीं खाता। नहीं बताओ थकेंगे का रुकेंगे, जल्दी बताओ। नहीं था। अरे तब बताओ जल्दी सही में। पहुंच गए। साइड करो ना वो लोग। अरे और वो ठोकता है यार। हट जाओ चा। इससे क्यों? अरे सबरे वाले को काट दे। अरे और कुमारी मछली यार चप्पल जी, चप्पल कुमारी मछली देखो खाने लगी। देखी अरे पन्नी निकाल बना देखो। और ना पोटी में छे देख रहा कैसे लगा। ये छोड़ दो पर मैं और उधर पे बिल्लू कचरा उधर पे अच्छी है। टक्कर नहीं होने दूंगा। नहीं नहीं हाथ में मत पकड़ो। ये पड़ दो। अरे हैंडल को मारे नहीं, वो सीधा रख रहे हैं। अरे देख इधर मत चला लो। आगे आ इधर आओ ऊपर। पहले से अरे संभाल
उसके ऊपर ही मत ले जाना। सही पतंग को। नहीं करता। तो यहाँ की जो नेचुरल ब्यूटी है वो देखते ही बनती है। और यहाँ बहुत बड़ा तालाब है। इस तालाब के बीचों बीच में भी एक चौपाटी स्थित है। वहाँ पे भी हम जाके पानी पूरी भेल वगैरह खा सकते हैं। और दलसागर के प्रवेश द्वार पर ही चांद चौपाटी की शॉप्स है। तो बहुत टेस्टी यहाँ पे फूड्स मिलते हैं। आप ट्राई करके जरूर देखिएगा। मुझे तो बड़ा आनंद आया। दोस्तों, सिवनी जिले का जो नाम है वो सेवना वृक्ष के नाम पर रखा गया है। और ये सेवना जो वृक्ष है इसका उपयोग ढोलक बनाने में किया जाता है।
दोस्तों यह जो जिला है वो सतपुड़ा पर्वत के उत्तर दक्षिण में स्थित है और इसका कुल क्षेत्रफल 8,458 वर्ग किलोमीटर है और इसमें कुल 645 ग्राम पंचायत है और 1599 ग्राम। तो दोस्तों आपको यहाँ मेरे साथ में बोटिंग करके कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो यार। यदि आपने पहली बार ये वीडियो देखी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों इसी तरह की वीडियो लेकर मैं आपको मिलता रहूँगा और इसी तरह की अट्रैक्टिव वीडियोस देखने के लिए बने रहिएगा मेरे साथ में। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बेस्ट नेशनल पार्क की विजिट को लेकर। बाय बाय।